तुम्हें कभी मोहब्बत हुई है? जहाँ तक मुझे लगता है सबको एक ना एक बार तो हुई होगी। मुझे भी मोहब्बत हुई थी, या फिर कहूँ कुछ मोहब्बत जैसा ही था। मोहब्बत को पहली नज़र में पहचान पाना आसान नहीं होता दोस्त, मेरे लिए भी नहीं था। वो ऐसे आया था मेरी जिंदगी में जैसे कोई तूफान आता है, अचानक आकर आपको हिला देता है, और जब तक आप संभलने की कोशिश करते हैं सब खत्म हो चुका होता है। फिर मैं तो इतनी पागल थी कि तूफान से ही दिल लगा बैठी। उसका देखना, उसका हंसना, उसकी बातें, उसकी आंखें, उसका चेहरा, उसकी सांसें, उसकी आहट, क्या नहीं था उसमें जो पसंद ना हो। उसकी परवाह, उसका गुस्सा, उसका मुझ पर चिल्लाना, हक जताना, सब अच्छा लगने लगा था। उससे मिलने से पहले मोहब्बत से डरती थी मैं। दिल के दरवाजे इतनी जोर से बंद किए थे मैंने कि कोई भी उसके किसी भी कमरे में किसी भी तरह दाखिल ना हो सके। पर मोहब्बत को कहीं आने जाने से कौन रोक सका है। और एक राज की बात बताऊं, जो डरते हैं मोहब्बत से, मोहब्बत सबसे पहले आकर उनके गले पड़ जाती है। इस पे 2 लाइनें लिखी थी कि कभी हम मोहब्बत से तौबा करते थे, मोहब्बत ने आकर अपनी बाहों में ऐसा जकड़ा हमें कि हड्डी हड्डी टूट गई। फिर भी मोहब्बत मोहब्बत करते करते सारी उम्र बीत रही है। तो वो आया और मोहब्बत से मुझे मोहब्बत हो गई, बिना ये जाने कि वो मेरे लिए क्या फील करता है क्या नहीं। मैं बस उस पर अपना हक समझने लगी। उसको क्या खाना चाहिए, क्या पहनना चाहिए। काला उसका फेवरेट है, पर उस पर तो नीला रंग जचता है। शेव करे ना करे वो तो हर तरह अच्छा लगता है, पर मुझे तो वो क्लीन शेव ज़्यादा अच्छा लगता है। कॉफ़ी बहुत पीता है, और वो भी ब्लैक। उसे चाय पिलाऊंगी, पर उसे तो कॉफ़ी पसंद है। क्या वो चाय पिएगा? अरे क्यों नहीं पिएगा, मैं अपने हाथ से बनाऊंगी, जैसी मुझे पसंद है, अदरक इलायची वाली। दिल ये सब करने को तैयार बैठा था, दिमाग ने नॉक किया। दिल ने कहा डिस्टर्ब मत कर। दिमाग ने कहा वो ये सब तेरे लिए क्यों करेगा, तुझे जो पसंद है उसके लिए वो क्यों करे। दिल ने कहा मैं भी तो करती हूँ। उसकी पसंद से सजना सवरना, काला जरा नहीं पसंद था मुझे, लेकिन अब काला मेरी पहली पसंद है। काली साड़ी, काली बिंदी, उसके दिए झुमके, उसके स्पेशल डेज पर या हमारी डेट्स पर, यही सब तो पहनती हूँ मैं। उसे खुले बाल पसंद हैं, जानकर बाल बांधना ही भूल गई हूँ मैं। बाल वाल रंग वंग कपड़े सपड़े छोड़ो, मेरी तो आइसक्रीम का फ्लेवर भी उसकी पसंद का हो चुका है। जैसे मेरा मन हुआ उसके रंग में रंग जाने का, उसका भी तो होता होगा। दिमाग ने कहा तो उसे रोका किसने था। उसे तुम्हारे रंग में रंगना होता तो कब का रंग चुका होता। देखो तुम संभल जाओ, इससे पहले सब बर्बाद। शट अप। दिल ने कहा शट अप और दिमाग पर ताला डाल दिया। जानते हो, दिल की आदत है, ये किसी की भी तब तक नहीं सुनता जब तक ये जख्मी नहीं हो जाता। और जख्मी कोई हल्का फुल्का नहीं, जख्म ऐसा कि टांके लगाए ना लगे। जब इस स्टेज में पहुंचता है दिल, तब इसे दिमाग की याद आती है, वरना ये उस्ताद बना घूमता है। मेरे दिल का भी यही हाल था। मैं मोहब्बत के नशे में चूर थी, और वो था कि उसका मोहब्बत से कोई वास्ता नहीं था।
उसकी आइसक्रीम का फ्लेवर मेरी पसंद का क्या हुआ, उसने आइसक्रीम खाना ही छोड़ दिया। उसकी ब्लैक शॉर्ट्स को ब्लू से मैंने बदलना चाहा तो उसने हर वो रास्ता छोड़ दिया जिस पर चलते चलते हम मिल जाते थे। उसकी ब्लैक कॉफी को अपनी अदरक इलायची वाली चाय से बदलने तक तो बात पहुंची ही नहीं थी कि उसने उसके दिल से मुझे बाहर फेंक दिया, ये कहकर कि किराए का है, जब चाहूं खाली करवा सकता हूं। नहीं समझे? मतलब उसने कहा बस तुम्हारे साथ वक्त बिताना अच्छा लगता था, बाकी तुमसे मेरा कुछ लेना देना नहीं था। हाँ, तुम अच्छी लगती थी क्योंकि अपनी लगती थी। मैं गले लग जाया करता था तुम्हारे, तुम मुझे हमेशा सुनती जो थी, मगर मुझे क्या पता था तुम मेरे गले ही पड़ जाओगी। हाँ, तुम्हें देखना चाहता था अपनी नजर से मैं, पर खुद को तुम्हारी नजर से देखना मुझे गंवारा नहीं था। तुम मेरे दिल में कहीं आ लगी थी, किसी कोने में रहने लगी थी, मेरा पूरा दिल तो तुम्हारा नहीं था। उस किराए के घर से निकाले जाने के बावजूद मैं वहां सालों आती रही। आती क्यों ना, कोई भूलता है क्या अपना घर? घर फिर चाहे जैसा भी हो, कभी वही घर सुकून था मेरा। क्या हुआ जो उस घर से विदाई में मुझे आंसू मिले? सबको मिलते हैं। घर बदल देने से या अपना खुद का घर ले लेने से भी जहां हम पहले रह चुके होते हैं वो घर नहीं भूलता। फिर मैंने तो कोई दूसरा घर लिया ही नहीं था, मुझे कैसे भूलता मेरा घर? सालों आती रही, पर वहां एक बड़ा सा नो एंट्री का बोर्ड लगा था जो उस किराए के घर तक पहुंचने से कई कदम पहले मेरा रास्ता ब्लॉक कर दिया करता था। शायद मकान मालिक को पता था कि किराएदार उस घर पर अपना हक समझने लगा है, आसानी से पीछा नहीं छोड़ेगा। ब्लैक कॉफी, ब्लैक साड़ी की तरह मेरी जिंदगी में सब ब्लैक हो चुका था। मुझे याद भी नहीं था कि ब्लू मेरा फेवरेट हुआ करता था। अदरक इलायची वाली चाय मेरा दिन बना देती थी, ब्लैक कॉफी की तरह मुझे रातें नहीं जगाती थी। मैं खुद को भूल गई, वो मुझको याद रहा। इससे ज्यादा तूफान और क्या बिगाड़ सकता था मेरा? सब खत्म हो चुका था, तूफान थम चुका था।